क्या सच में बिल्ली का आपके बिस्तर पर सोना गंदा होता है? अक्सर लोग यही सोचते हैं कि बिल्लियां गलियों में घूमती हैं और फिर आकर हमारे बिस्तर पर सो जाती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बिल्ली का आपके बिस्तर पर सोना आपके लिए एक नेमत भी हो सकता है? आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। बिल्ली दुनिया के उन कुछ जानवरों में से एक है जो अपनी सफाई को जिंदगी का हिस्सा मानती है। इंसान दिन में 1 या 2 बार नहाता है, लेकिन बिल्ली अपनी जिंदगी का करीब 1/4 हिस्सा सिर्फ अपने शरीर को साफ करने में गुजार देती है। मतलब अगर इंसान बिल्ली की तरह साफ सफाई करे तो उसे दिन में 30 बार से ज्यादा नहाना पड़े। बिल्ली के मुंह के सलाइवा में एक खास चीज होती है जिसे लाइसोसोम्स कहा जाता है। ये एक नेचुरल एंटीबैक्टीरियल होता है जो ज्यादा